एकदम मस्त लग रही है यार। टच कर सकती हूँ तुम्हें मैं? वाह लहू लग गया। नाइस है। सच बताओ भाइयों, आपका भी मन करता है ना मेरी जैसी बियर्ड रखने के लिए? क्योंकि आजकल बियर्ड इतनी ट्रेंडिंग में है ना, और यार लड़कियों को इतना ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, मैं बता नहीं सकता। जिसकी पैची बियर्ड आती है उसके लिए तो बहुत ही फायदेमंद है, जो आज अपना राज मैं आपको बताने वाला हूँ। क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स रहते हैं कि सुहेल भाई आप क्या यूज़ करते हैं, क्या राज है इस बियर्ड का? तो आज मैं बताने वाला हूँ इस बियर्ड का राज। मैं यूज़ करता हूँ मुस्टैच का बियर्ड ग्रोथिंग ऑयल। ये 100% नेचुरल है, और जिसकी पैची बियर्ड आती है ना उसके लिए तो यार काम करेगा 110%। क्योंकि मेरी पहले पैची बियर्ड आती थी, जब से मैंने यूज करा है यार, आप देख ही सकते हैं रिजल्ट आपके सामने है। और मैं बता नहीं सकता भाई, ये 100% आयुर्वेदिक है, इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, और ऑल टाइप स्किन है। क्या होता है कि मार्केट में आपको और भी ऑयल मिल जाएंगे, बट उसमें बहुत सारे केमिकल होते हैं, बट इसमें कोई केमिकल नहीं है, 100% आयुर्वेदिक है। इसे यूज कैसे करते हैं चलो मैं आपको बताता हूं। तो इसकी 2 से 3 ड्रॉप ले लेनी है, और इसे अप्लाई करना है जहां जहां आपके बाल नहीं आते। जैसे मेरे यहाँ पे कुछ बाल कम आ रहे हैं, अप्लाई किया। आपको हल्के हल्के मसाज करनी है, रात को लगा के सोना है, सुबह फेस वॉश कर लेना है। ऐसी रूटीन रखना है, वीक 2 वीक के बाद आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। तो रिजल्ट भले ही देर से मिले, बट रिजल्ट आपको 110% मिलेंगे, क्योंकि मैं यूज कर रहा हूँ आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, इसीलिए मैं आपको बार बार सजेस्ट कर रहा हूँ। कोई मार्केट का ऐसी प्रोडक्ट नहीं बता रहा जिसमें केमिकल है, ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है और बहुत ज्यादा हाइजीनिक है। इसका कैप देखें आप, प्रोडक्ट इट्स रियली नाइस, आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। और पैची बियर्ड वालों को तो 110% करना चाहिए। बात अगर इसकी प्राइस की करें तो प्राइस है इसका 650 रुपीज, बट अगर मेरे दिए गए लिंक से अगर आप खरीदते हैं तो आपको पड़ेगा ये 595 रुपीज का। तो देर किस बात की, जल्दी से खरीदो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। परचेजिंग और डिलीवरी में कोई भी इशू आता है, आप कोई भी क्वेरी है तो इनसे आप डायरेक्टली बात कर सकते हैं। इनका कॉन्टैक्ट नंबर मैंने दे रखा है, और मैं डिस्क्रिप्शन में भी इनका कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे दूंगा। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था, ये प्रोडक्ट 100% आयुर्वेदिक है, इसके रिजल्ट आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। यार कोई ऐसी सजेस्ट नहीं कर रहा, तो जरूर खरीदें और मुझे बताएं कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते। क्या बोलती है यूट्यूब की पब्लिक, दिस इज सुहेल खान बैक अगेन विद द न्यू वीडियो गाइस। तो आज हमने बिना बोले लड़कियों के नंबर लिए हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर देना। वीडियो के रिएक्शन कुछ इस प्रकार। हाँ जी यस। हाँ कहाँ जा रही हो? अच्छा एड्रेस कहाँ का? ओह दिल का बढ़ रहा है। क्यों ऐसे ही, मतलब आप आए? नहीं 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 सॉरी। आपको चाहिए क्या? अब रो क्यों रही हो? क्या हुआ? क्या है? थैंक यू। मेरे बालों को टच मत करो तुम। तो क्या करूँ, आपको पसंद नहीं है तो क्यों कटवाऊँ? तो नहीं अच्छे लग रहे, जाओ। हद है। क्या है? मैं तो ऐसे ही बैठी हूँ, आप क्या करना है? सॉरी। नहीं यार, अरे क्या है? आराम से रहे हो। नहीं आराम से यार। क्या दिल चाहिए? ठीक है यार, एक तो आप बोल नहीं सकते। मतलब कितने रुपए का है? यहाँ क्या मैं छोले भटूरा बेच रही हूँ कि मैं आपको 20 रुपए का दिल निकाल नहीं, मतलब आप आए, आप अननोन पर्सन से आके बोल रहे हो, आपको दिल चाहिए, क्या सामने वाला क्या बोलेगा? नहीं निकाल के दे दूँगा, अभी ले लो। नहीं किस लिए? आप बात तो कर नहीं सकते, नंबर लेके क्या चालू चीज़ मतलब बहुत चालू। सॉरी बट भाई मैं आपको जानती नहीं, पहचानती नहीं, मैं आपको एकदम से ऐसे नंबर कैसे आंखें बंद करके दे सकती हूँ? आंखें बंद करूँ? क्यों? फोन लेके भाग गया आप मेरा? नहीं नंबर नहीं दे सकती, सॉरी। नहीं ना, जबरदस्ती है। नहीं नहीं इसका नहीं, इतनी जल्दी नहीं। नहीं नहीं सॉरी।
क्या? नहीं नहीं। क्या है? क्या है? तो क्या करूं? नाइस हाँ? बट तुम बोल तो पागे नहीं हो, काफी मेहनत अच्छे हैं नहीं है? ये बताओ। सीरियसली तुम बोल भी लेते हो? क्या? क्यों नहीं बोल सकता? तो फिर यहाँ ड्रामा करने आए थे आप? बस मैं देख रहा था कि बिना बोले लड़की नंबर देगी नहीं देगी, आखिर मुझे दिखानी पड़ गई। अब बताओ कैसा लग रहा है? कह रहा था ओ यार तुम एकदम मस्त लग रही हो यार। टच कर सकती तुम्हें मैं? वाओ। कह रहा था क्या? कुछ नहीं, हेलो फ्रेंड। करेंगे जो नंबर? हाँ तो लड़का बहुत सेक्सी है। हाँ वो दिख रहा है। दिख रहा है। और मैडम क्या हाल है? बोलते भी हो यार, क्या मजाक किया तुम भाग कर रही हो, इधर बैठो आके। मैं एक्चुअली ना ट्राई कर रहा था यार। अब सच में बहुत क्यूट हो। हाँ सच में। हाँ जी। बॉयफ्रेंड टाइप हूँ ना। छोड़ दो फिर, अगर है तो नहीं, सिंगल हो ना, रेडी टू मिंगल हो। चलो फिर चलते हैं आज। मैं देख रहा था एक्चुअली, बहुत ज्यादा अच्छी है ना? क्या वो वाली कौन सी सेक्सी? मेहनत लगती है, इसीलिए तो बनाई तुम्हारे लिए। मैं ढूंढ ही रहा था तुम कहाँ हो। अच्छी लग रही है ना? मेहनत करिए। बहुत मेहनत लगती है ना। ओके, थैंक यू। व्हाट्स योर नेम? श्योर। सोहेल। नाइस टू मीट यू। नाइस टू मीट। चलें फिर। चलो। एक्चुअली ना मैं देख रहा था कि बिना बोले लड़कियों का नंबर मिल सकता है नहीं मिल सकता है। चलो ठीक है, बाय बाय। थैंक यू सो मच। व्हाट्स योर नेम? अनु। अनु। सोहेल। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हियर इज माय इंस्टाग्राम अकाउंट। थैंक यू सो मच।